सबसे पहले तो आपके चैनल का धन्यवाद करते हैं, जैसे कि आप पूरे लेवल के हिसाब से मान लो समाज की आवाज़ उठाते हो। और मैं भीम आर्मी भारतीय एकता मिशन जिलाध्यक्ष फतेहाबाद से सुरेंद्र सरोहा। जैसे कि हमने मान लो एक रिपोर्ट दर्ज करवाई है आज। इसके अंदर क्या है कि कुछ शरारती तत्व जिनको समाज के अंदर हर समाज के अंदर पाए जाते हैं, ये कि जिन्होंने पूरे एसी समाज को ठेस पहुँचाने का काम किया है, अभद्र टिप्पणी की गई है और संविधान के ऊपर गाली गलौज की गई है, और जो कि पूरे समाज को एक जानवर की संज्ञा दे के उसने अपने मान लो पूरे समाज को टारगेट किया है। जो कि 2 साथी भुन्ना से हैं जिन्होंने पूरे समाज को टारगेट किया, एक पंचकुला से है। 3 साथियों के खिलाफ हमने मान लो FIR लॉन्च करवाई है सर। आगे की क्या कार्रवाई रहेगी? सर SHO साहब से बात हुई है हमारी, तो SHO साहब ने पूरा आश्वासन दिया है कि जल्दी हम इस मैटर पे कार्रवाई करेंगे और जल्दी आपका मान लो सोल्यूशन निकालेंगे। हाँ जी, क्या मामला है ये? है कि किसी ने फेसबुक के ऊपर बाबा साहब के छवि के ऊपर अभद्र टिप्पणी किया है, और ये जो टिप्पणी करने वाले हैं ये बजरंग दल के सदस्य हैं, जिसका नाम है, एक का नाम है कृष्ण बागड़ी, एक का नाम है रुपेश राणा और एक का नाम है विकास भारती। हम आज इनके खिलाफ हमने दरखास्त दी है ताकि इनके ऊपर SC एक्ट का मामला दर्ज हो। जो इन्होंने बाबा साहब के संविधान के ऊपर अभद्र टिप्पणी की, और कुछ जो लोग हैं BPL के सदस्य हैं उनके खिलाफ भी इन्होंने बहुत अभद्र शब्द बोल के टिप्पणी की है। हमने ये प्रशासन से यही मांग की है कि इन्हें खिलाफ जल्द ही कानूनी कार्रवाई हो और SC एक्ट का मुकदमा दर्ज करके इनको गिरफ्तार करें।